अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब दोस्त ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। सुबह मर्दान से तकरीबन 8 बजे के करीब हम चले थे। मर्दान से स्वात फ़िज़ागढ़ का जो फासला है ये तकरीबन 100 किलोमीटर के करीब है। यहाँ तक पहुँचते पहुँचते हमें 3 घंटे लग गए बाइक पे। 2 दोस्त थे बाइक पे और रास्ते में ट्रैफिक भी चूँकि काफ़ी होती है और जो मालाकंड की पहाड़ी है वहाँ क्रॉसिंग काफ़ी मुश्किल हो जाती है। डबल रोड है और उसमें क्रॉसिंग मुश्किल है, टर्निंग्स काफ़ी है। फिर मालाकंड क्रॉस करके जो हम बटखेला पहुँचते हैं तो जो बाज़ार है उसमें काफ़ी रश था आज, तो उसमें हमारा काफ़ी टाइम लग गया ट्रैफिक जाम में। तकरीबन हमें 3 घंटे लग गए यहाँ तक पहुँचते हुए। तो मौसम गर्म था, रास्ते में गर्द और गर्मी की वजह से काफ़ी थके हुए और मुश्किल हो रही थी। फ़िज़ागढ़ पहुँचे हैं, बाइक खड़ी की है, पार्क में आए हैं तो देखा है आगे के लोग नहा रहे थे कुछ। तो एक तो गर्मी ने तंग किया हुआ था, तो यही सोचा कि चले भाई फ्रेश होते हैं थोड़े से। साथी से कहा तो वो कहता है कि नहीं पानी ठंडा है बहुत, तो हम गर्मी से चूँकि आए हैं तो बीमार हो जाएंगे। मैंने कहा भाई आप ना नहाओ, आप बैठो बाहर, आप वीडियो बनाओ, मैं तो चलाऊँ पानी में। तो मैंने ट्राउज़र पहना है और घुस गया हूँ पानी में। बहुत मज़ा आ रहा है, ठंडा पानी है लेकिन इतना ज़्यादा नहीं है क्योंकि गर्मी काफ़ी है, तो पानी उस हिसाब से ठंडा नहीं लग रहा है। तो काफ़ी इंजॉय कर रहा हूँ। ये दोस्त 2-3 और जो नहा रहे हैं, देखना ज़रा ये मौलवी साहब कैसे जंप लगाएंगे पानी में। क्या बात। और यहाँ ये जो इन्होंने पानी रोक के ना तो एक बनाया हुआ है, आरसी बनाई हुई है, पानी जो रुका हुआ है उससे नीचे गिरता है। तो ये पानी तकरीबन 3-4 फुट गहरा है। यहाँ पानी गिर रहा है तो यहाँ 5 फुट से ज़्यादा गहरा है। लेकिन आप जो ही जंप करते हैं तो पानी के बहाव से आगे निकल जाते हैं, तो ये ख़तरनाक नहीं है। अगर आप आएँ तो आप भी यहाँ बग़ैर किसी डर और खौफ के नहा सकते हैं। लेकिन एक चीज़ का ख्याल रखना है कि यहाँ नीचे पत्थर हैं, वो पाँव में लगते हैं, वो तंग करते हैं पाँव, वो ज़ख्मी कर सकते हैं। आप थोड़ी सी इस पत्थरों को तलक देना है। बाकी साफ़ पानी और मज़ेदार इंजॉय कर रहा हूँ, आप भी देखें, इंजॉय करें। ये इलाका जो है ये कुछ अर्सा पहले तक तालिबान के मुकम्मल कंट्रोल में था। स्वात का कब्बल मट्टा ये मुकम्मल यहाँ तालिबान का कंट्रोल था और सियाहत बिल्कुल ख़त्म हो गई थी। दोबारा फिर एक बार आने को तैयार नहीं था क्योंकि वो लोगों को किडनैप कर लेते थे। बिल्कुल ये लोग जो है ना सियाहत यहाँ टूरिज़म बिल्कुल होटलें हर चीज़ बंद हो गई। लेकिन अब हालात बेहतर हो रहे हैं। अभी भी कुछ डर खौफ है, लेकिन ये कि लोग आ रहे हैं। ये देखें आप कितना खूबसूरत है इर्द गिर्द इलाका माशाल्लाह से। कैमरे में शायद इतना नज़र ना आए लेकिन बहुत प्यारा, बहुत खूबसूरत है वैसे देखने। ये जो आप पीछे देख रहे हैं ये वाले इलाके हैं मट्टा और कब्बल के, जो कि तालिबान के कंट्रोल में थे कुछ अर्सा पहले। ये आगे रास्ता जा रहा है, ये पीछे पार्क है फ़िज़ागढ़ वाला, और ये साथ जो पहाड़ी नज़र आ रही है ये आगे चारबाग की तरफ इसके साथ साथ रास्ता जा रहा है। और यही रास्ता आगे जाके मालम जब्बा की तरफ मुड़ जाता है राइट साइड पे, और लेफ़्ट साइड पे चारबाग की तरफ चला जाता है। आज का जो दिन है हमारा ये बाकी का, अभी यहाँ से फ्रेश होकर एंजॉय करके तो लंच करेंगे बाहर किसी होटल में और फिर आगे चारबाग की तरफ निकलेंगे एक्सप्लोर
एक्सप्लोर करेंगे। काफ़ी बागात हैं यहाँ पर, उन बागात के अंदर जाने की कोशिश करेंगे अगर हालात बेहतर महसूस हुए तो। और जो आगे थोड़े विजिटिंग पॉइंट हैं उनको भी विज़िट करेंगे और रात यहीं गुजारेंगे सुबह को। कल इंशाअल्लाह फ़िज़ागढ़ की तरफ जाने का प्रोग्राम, मालम जबा की तरफ, मालम जबा की तरफ प्रोग्राम है और कल मालम जबा जाएंगे। पूरा दिन लग जाएगा, देखते हैं कब तक वापसी होती है। वीडियो देखिए, एंजॉय कीजिए, अच्छी लगे तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। बहुत शुक्रिया।